मैं तो चाहूंगी दूसरे भी ऐसे ही खुश रहें। ठीक हो जाएंगे, ठीक है। ये बताइए सर, आप कहाँ से? उत्तराखंड से। उत्तराखंड से। अच्छा, हाँ मैं समझ गया, पौड़ी से। पौड़ी क्योंकि मैंने पहले ही बताया जेल से भी आते हैं, यहाँ पर आए थे। तो ये बताइए सर, पहले इन्होंने ट्रीटमेंट लिया था, आपने लिया था पहले? एक साथ लिया था। एक साथ दोनों ने लिया था। अच्छा, एक साथ दोनों ने लिया था। तो मैम ये बताइए, जब आप हमारे पास आई थी तो आपको क्या क्या तकलीफ थी? सर मुझे एक सर्वाइकल की थी और ये स्लिप डिस्क की बैक पेन की L4 5 S1 की L4 L5 और S1। ये कब से थी आपको? सर मेरे को 2012 से। इतना लंबा? 1 जनवरी 2012 से। अच्छा, इतनी मतलब टाइम से? जी सर, मैंने दिल्ली गई थी मैं। अच्छा, फिर मैंने वहाँ वो MRI करवाई और अक्टूबर 2012 में करवाई थी मैंने। तो डॉक्टर साहब ने कहा कि इसका इलाज जो है, जो नसें दबी हुई हैं, छोटी छोटी जगहों पे दबी हुई हैं, और ऑपरेशन करेंगे तो एक आध जगह का कर सकते हैं, इतनी जगहों का तो नहीं हो सकता ना, नहीं हो सकता है। उन्होंने कहा आप ऐसे करो कि थेरेपी में, किसी फिजियोथेरेपी, हाँ थेरेपी से करवाओ। आपके नजदीक, उन्होंने पूछा नजदीक कौन सा, मैंने कहा जॉली ग्रांट है देहरादून में, कि आप वहाँ से थेरेपी लो इस तरह का। तो सर थेरेपी से ही मैंने 12 साल काट दिया। आराम मिलता है आपको? हाँ, मैं 6 महीने, अब जाड़े का पहाड़ों में तो ठंड बहुत होती है, तो 6 महीने मतलब हम ये क्या कहते हैं, आयुर्वेदिक जो पंचकर्मा वाली तेल वाली वो करवा लेते थे। फिर ऐसे ऐसे करके हम 6 महीने एक बार, 6 महीने एक बार, 6 महीने का थेरेपी करवा के। थेरेपी में तो बहुत पैसे खर्च करे होंगे फिर? जी सर, वो तो होता ही है, दवाई भी खाओ और थेरेपी भी करवाओ। दर्द तो तुम्हारा 2000? दर्द, हाँ दर्द बना हुआ है, बना हुआ था सर। ठीक नहीं थी? नहीं सर, नहीं ठीक नहीं थी। हमने ट्रीटमेंट दिया आपको, आप शायद सेकंड बार आई? दवाई, हाँ मैं सेकंड टाइम आ गई। वैसे तो मैं थर्ड टाइम आ गई हूँ। अच्छा। एक दिन के लिए भी आई मैं, फिर वापस भी गई। अच्छा, वापस चली गई? हाँ, जबकि मैं बैठ नहीं सकती थी, बस में सफर नहीं करती मैं इतना लंबा। लेकिन आपने जो एक ट्रायल थेरेपी दी थी आपने मुझे, उससे मैं वापस फिर लौटती, बस से उतरी, अब 1 घंटे बाद अब दूसरी सफर शुरू कर दिया था। अच्छा, तो आपको बड़ी खुशी हुई जब? हाँ, मुझे खुशी हुई। फिर मैं अपने देवर को भी, अच्छा, ये आपके देवर है? तो आपको ये उम्मीद हुई कि मतलब मैं एक मतलब एक क्या कहते हैं, एवरी क्लाउड हैज अ सिल्वर लाइन। तो मेरे को एक रोशनी सी दिखी कि हाँ भाई, अब यही है बस, अब ये लास्ट यही है बस। हाँ, हमारे लिए तो यही है जो कुछ। अब हमने सब करवा लिया। जी। दवाइयाँ खा ली, और बीमारी और मोटापा और बढ़ गया। देखिए, मोटापे की भी जिम्मेदारी, और मतलब दिमाग, मतलब डिसीजन लेने की भी स्थिति नहीं रही है। वो कह रहे हैं डिप्रेशन में चला गया फौजी साहब। सर वो सही कह रहे हैं, डिप्रेशन की दवाई मैंने भी खाई। तुमने भी खाई डिप्रेशन? हाँ, तो मतलब दर्द हो फिर डिप्रेशन में, घर वाले क्या करेंगे हमारे? बस डॉक्टर के पास ले जाएंगे, डॉक्टर पे एक इंजेक्शन लगा देगा, और क्या करेंगे? वो फौजी साहब तो जो कह कभी ऐसा मन लगता है कि इसमें तो या तो गोली कहते हैं, हाँ सर होता है, या तो अपने दिमाग में गोली मार ले, सामने वाले को मार दे। नहीं सर, जब आदमी दर्द से परेशान हो जाता है, बच्चों की याद आ जाती है, बच्चों की वजह से ही तब ये लेना पड़ता है कि जीना है। इसमें बहुत गुस्सा भी बहुत आता है, बहुत इरिटेशन बढ़ जाता है, बच्चों पे भी उतर जाता है, मेमोरी भी डाउन हो जाती है। मेमोरी, हाँ मेमोरी भी डाउन होती है। मैम, जैसे आपने ट्रीटमेंट दिया आपने, अब आपके सर कैसा है? सर बहुत हल्का है सर, मेरे तभी से ही हल्का हो गया था। शोल्डर इस बार मेरा हल्का हुआ। और आपकी मतलब बैक भी सर, मैं इतनी दूर सफर करके आ रही हूँ। नहीं, और ये कमर, ये भी आज तो बिल्कुल ऐसा लग रहा है हल्के हो गए, कुछ है ही नहीं। हाँ, आज कुछ है नहीं। अच्छा, थोड़ा सा ये बैठ नहीं पाती, बता नहीं पाती थी, बस में सफर नहीं कर पाती थी। आज ऑल लोगों को, ऑल वर्ल्ड वालों को आप ये बैठ के और चल के और दौड़ के दिखाएं एक बार। हाँ, जैसे और लोग भी देखें, उन्हें भी खुशी हो कि मैं कैसे उठ जाती है, कैसे बैठती हैं। बहुत अच्छा है, ठीक है। आपको बहुत खुशी हुई? मुझे भी बहुत खुशी है। मैं तो चाहूंगी दूसरे भी ऐसे ही खुश रहें। हाँ, बस ऐसे। तो ये बताइए, थोड़ा सा हम भी पूछेंगे आपसे। जी सर, ये जैसे आपकी बहनें हैं, आपकी माता है, आपकी छोटी बच्ची हैं,
इस प्रॉब्लम में स्लिप डिस्क हुई है, बड़े सवाल जवाब करती हैं जी, जी। कि सर मुझे 2 साल हो गए, सर मुझे 5 साल हो गए, सर मैं ठीक हो सकता हूँ, सर मैं ठीक हो सकती हूँ, सर डॉक्टर ने ऑपरेशन बोल दिया है, सर डॉक्टर जो कहते हैं ऑपरेशन के अलावा कोई इलाज नहीं है। तो उन्हें आप क्या मैसेज देंगी? मेरा तो उन सबसे यही मतलब मैसेज है, मेरा मैसेज का मैं तो रिक्वेस्ट भी करूंगी कि आप एक बार आइए, यहाँ आइए और देखिए डॉक्टर साहब को। आपने बहुत सारे डॉक्टर देखे होंगे अपने जीवन में, पर डॉक्टर शेरवानी को देख लीजिए एक बार और अपनी परेशानियों को यहाँ परेशान होके आते हैं ना, लेकिन यहाँ परेशानी छोड़ी जाती है। वो परेशानी सारी अपने पास ले लेंगे और आपको स्वस्थ बना कर ही घर भेजेंगे। और ऐसा कोई डाउट ही नहीं है, आप एक बार आओ, आपको 3 सिटिंग में आराम मिल जाता तो ठीक है, आप और दूसरी बार भी आओ। ऐसा कोई कुछ नहीं कि डॉक्टर साहब ये नहीं कहते कि नहीं अब मैं नहीं करूंगा, या 5 बजे बोलेंगे नहीं मैं तो अब जाओ, मैं तो क्लिनिक बंद करूंगा। नहीं, ऐसा नहीं है। डॉक्टर साहब पूरा टाइम देते हैं, जब आ गए क्लिनिक में तो सबको ट्रीटमेंट दे के ही वो घर वापस जाएंगे। जी देखिए, मैं ये सोचता हूँ आप इतनी दूर से आई, क्या मैं थोड़ा सा आपको टाइम नहीं दे सकता? हाँ सर, मैं कैसे आई थी, बिल्कुल आपने पैक कर लिया था। तो मैंने कहा नहीं, आप एक बार मुझे देखो, बस एक बार देखो आप मुझे। हाँ सर आपको भी ट्रीटमेंट दिया है, आपकी ये भाभी जी है, तो आपको कैसा महसूस हुआ है? मुझे तो बहुत अच्छा फील हो रहा है। बहुत अच्छा फील हुआ। आप भी स्लिप डिस्क थे? मेरी भी स्लिप डिस्क। और ये सर्वाइकल तो इसी में बन जाता है। तो आप क्या मैसेज दे देंगे अपने भाई है, अपने जैसे मतलब अपने जैसे लोगों को या छोटे बच्चों को, बड़ों को क्या मैसेज देंगे आप? हम तो ये बोलेंगे जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं तुरंत आए, जिसको प्रॉब्लम है जल्दी से जल्दी आए और अपना स्वस्थ होकर अपनी नौकरी दोबारा करें। ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, ना डरने की डर भय कुछ नहीं है। डर होता तो फिर हम वीडियो बनाते ही बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और आप खुश रहे। डॉक्टर साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, और बस ऐसी सभी मरीजों पर ऐसी कृपा बरसाते रहो बस आप। आप खुश रहे, थैंक यू सर। आप जैसी हंसती रहे, और कोई प्रॉब्लम हमें सबसे बात नहीं सर, हम तो अपना घर समझ कर, जब भी हो बजट की ऐसी कोई बात नहीं है सर। देखो सुनो, बजट उठाए, भागे, दौड़े, कूदे, कुछ भी करें, कोई भी तकलीफ है हमें, आपने कभी ये नहीं कहा, नहीं कोई टेंशन मत लेना, ठीक है?